राधे राधे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सत्तू की लिट्टी। लेकिन मेन टाइम पे मुझे पता चला कि अदरक भैया तो है ही नहीं। तो क्या इस ठंड मौसम में मुझे निकलना पड़ा अदरक लाने के लिए। कोई बात नहीं। तो टन-टना मैं आ भी गई 5 मिनट के अंदर अदरक लेके। तो उसके बाद मैंने जल्दी-जल्दी अपने बालों को बनाया और उसके बाद श्री जी का नाम लेके शुरू हो गई श्री जी का प्रसाद बनाने के लिए। तो मैंने ले लिया जल्दी से सत्तू और सत्तू लेने के बाद उसमें जितनी भी मसाले रहते हैं, सामग्री रहती है, सब कुछ जल्दी-जल्दी उसमें मिक्स कर दिया। आप तीखा कम रखें अगर ठाकुर जी का भोग बना रहे हैं तो। मैंने तीखा कम ही रखा है, जो मिर्चा मैंने इसमें यूज़ किया है वो तीखा कम है थोड़ा। मैंने सारी चीज़ों को जल्दी-जल्दी डाल के उसको मैश कर लिया अच्छे से। सत्तू को उतना ही मैश करना है जितना में वो थोड़ा भुरभुरा हो और थोड़ा-सा सख्त हो। कुछ इस तरीके से वो सख्त होना चाहिए, बहुत ज़्यादा भुरभुरा भी नहीं और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए। उसमें हल्की-हल्की पानी दी जाती है। उसके बाद मैंने थोड़ा-सा आटा और थोड़ा-सा मैदा में थोड़ा-सा रिफाइंड ऑयल और थोड़ी-सी नमक डाल के उसको अच्छे से सान लिया। और ऐसा डो तैयार करना है जैसे कि हम चपाती के लिए डो तैयार करते हैं। ना ही वो बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट होना चाहिए। अब आप लोग पतला और टाइट तो समझ ही गए होंगे, ना ही वो ज़्यादा मुलायम होना चाहिए और ना ही वो ज़्यादा टाइट होना चाहिए। आटे को हम थोड़ा देर फूलने के लिए रख देंगे और तब तक हम तैयार कर लेंगे धनिया पत्ता की चटनी। तो मैंने कुछ इस तरीके से धनिया पत्ता को स्टोर करके फ्रिज में रखा था। तो मैंने धनिया पत्ता को निकाल के कट करके वॉश करके और उसको ऐसे गैस पे चढ़ा दिया। मैं इसको पहले बॉयल कर लेती हूँ, उसके बाद मैं पीसती हूँ, इससे वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अचार ऑप्शनल है, मैंने इसमें आम का अचार डाला है। आम का अचार ऑप्शनल है, मेरी मम्मी बहुत ज़्यादा फोर्स करी थी, इस वजह से उनके डर से मैंने डाला है। आप लोग चाहे तो उसको स्किप कर सकते हैं। वैसे कुछ खास टेस्ट में डिफरेंस नहीं होता है, मुझे अचार के बिना ही वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तब तक हमारा आटा रेडी हो गया था, आटा फूल के हो चुका था मोटा। तब तक मैंने उसकी जल्दी-जल्दी छोटे-छोटे लोई बना के और कुछ इस तरीके से मैंने फ़िल किया है। बहुत लोग को सत्तू का लिट्टी फ़िल करने नहीं आता है। आलू का लिट्टी वो बहुत आराम से फ़िल कर लेते हैं, लेकिन सत्तू का नहीं। तो कुछ इस तरीके से उसको फ़िल करना होता है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होता है। अगर आप लोग बिगिनर हैं, मतलब फर्स्ट टाइम सत्तू का लिट्टी बना रहे हैं, तो आप लोग सत्तू कम-कम फ़िल करें, ज़्यादा फ़िल नहीं करें, नहीं तो वो फूट सकता है और फूट जाएगा तो उसमें ऑयल घुस जाता है, तो वो टेस्ट बिगड़ जाता है। तो आप लोग कम-कम फ़िल करें और अगर आप लोग बहुत बार बना चुके हैं सो आप लोग को तो कोई बताने का ज़रूरत है नहीं। उसके बाद मैंने जल्दी-जल्दी गरम तेल में इसको तल लिया, क्योंकि ठाकुर जी का भोग का भी बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था। तो मैंने उसको तल लिया और वो कभी थोड़ा फ्लेम कम रखिएगा, कभी फ्लेम थोड़ा तेज़ रखिएगा। उससे क्या होता है कि वो थोड़ा कुरकुरा बनता है और इमेजिन अगर हम लोग अच्छी कंसिस्टेंसी में डालते हैं तो वो कुरकुरी होती है। तो इसी के साथ हमारी लिट्टी और चटनी की रेसिपी होती है कंप्लीट। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। राधे राधे।